राज्य में धीरे धीरे मानसून अब तेज होता जा रहा है। मुंबई और कोंकण के किनार पट्टी समेत कई इलाकों में मध्यम बारिश ने हजेरी लगाई है। आने वाले 2 से 3 दिनों तक कोंकण, मुंबई, ठाणे के कई इलाकों में तूफानी हवाएं चलने का अनुमान मौसम विभाग ने लगाया है। कोंकण के समुद्र किनारे अलर्ट जारी किया गया है। दक्षिण कोंकण में 23 जून तक कई हिस्सों में जोरदार बारिश होने की संभावना जताई है, तो वहीं पश्चिम महाराष्ट्र के घाट क्षेत्र और विदर्भ के कई क्षेत्रों में मूसलाधार बारिश की संभावना जताई है। ब्यूरो रिपोर्ट, एंटी करप्शन न्यूज।